today's video, we will learn about small concepts, and our first concept is monochromatic light and second is polychromatic light. As in the last video, we have learned about how dispersion occurs from a glass prism. I hope you have remembered. Let's have a quick revision. I have told you, suppose this is a prism, this is angle of prism, these are the two refracting surfaces, AB and BC. AB and AC are the two refracting surfaces of this glass prism. Whenever light, white light falls on this glass prism, it will split into seven colors, and first color is red and last color is violet. So between the violet and red there would be five colors. So this was known as Vibhjor. Vibhjor ek word tha jise humne inki study ki thi. So this phenomena was known as dispersion of white light, in which white light splits into seven colors when we pass this white light through a glass prism. So phenomena of refraction occurs here. Light rays are traveling from rarer medium to the denser medium. Because glass is made up of material, it has some refractive index greater than the air. So light rays are traveling from rarer to the denser medium, so refraction occurs, and this white light has been splitted into seven colors. We have learned about that. Now we were discussing about one more term, that was wavelength. We have discussed ki suppose these are the two waves associated with the colors. The distance between the crust and crust, or the distance between trough and trough, is known as wavelength, and wavelength we denote by a letter lambda. This is also lambda, this is also lambda. Trough ke beech ka distance ya crust ke beech ka distance ko is known as lambda. So we have learned about the wavelength also, ki wavelength har color ki apni ek wavelength hoti hai. Red color hai uski alag wavelength hogi, white color hai uski alag wavelength hogi. Ye sab humne pad liya tha. Now in this video we will learn about monochromatic light and polychromatic light kya hoti hai. Aapko pata hai mono means single. Chromatic, mono plus chrome. Chrome means color. So आप समझ गए होंगे, monochromatic light is that light which is made up of single color. That means a light which is consisting of single color is known as monochromatic light. So I would write here, monochromatic light is the light consisting of a single color is known as monochromatic light. Monochromatic light. Example क्या ले सकते हैं आप? Example ले सकते हैं आप sodium light का. Example sodium light. क्योंकि थोड़ी सी येलो अपीयर होती है, बट दिस इज सोडियम लाइट इज एन एग्जाम्पल ऑफ मोनोक्रोमेटिक लाइट. दैट मीन्स ये जो लाइट है वो सिंगल कलर की लाइट है. सो मोनोक्रोमेटिक लाइट इज दैट लाइट विच कंसिस्ट ऑफ सिंगल कलर इज नोन एज मोनोक्रोमेटिक लाइट. मोनो मीन्स सिंगल, क्रोमेटिक या क्रोम मीन्स कलर. सो सिंगल कलर की जो लाइट होती है दैट इज नोन एज मोनोक्रोमेटिक लाइट. सेकेंड इज polychromatic light. Poly means large, more than one. That means ऐसे light which consist of more than one colors, जिसमें red भी होगा, green भी होगा, blue भी होगा, more than one colors जिस भी light में होंगे, that light is known as poly means many. Poly means आप ये many लिख सकते हो या फिर आप लिख सकते हो more than two plus color. That means ऐसे light
जिसमें से एक दो दो से ज्यादा कलर्स हो उस लाइट को हम क्या कहेंगे, पॉलीक्रोमेटिक लाइट। तो आप यहाँ पे कैसे लिख सकते हो पॉलीक्रोमेटिक लाइट का, इट इज द लाइट कंसिस्टिंग ऑफ लार्ज नंबर ऑफ कलर्स इज नोन एज पॉलीक्रोमेटिक लाइट। एग्जाम्पल बता सकते हो पॉलीक्रोमेटिक लाइट का, जिसमें एक से ज्यादा कलर हो, ऐसी कोई लाइट आपके माइंड में, आप पढ़ चुके हो ह्यूमन आई को, डिस्पर्शन आप पढ़ चुके हो, रिफ्रैक्शन आप पढ़ चुके हो, ग्लास प्रिज्म में से डिस्पर्शन कैसे होता है वो आप पढ़ चुके हो। सो ऐसी लाइट जिसमें एक से ज्यादा कलर्स हो उसका एग्जांपल दे सकते हो। आपने पढ़ा था, मैंने आपको बताया था कि जो व्हाइट लाइट है, व्हाइट लाइट कंसिस्ट ऑफ 7 कलर्स। तभी तो आप जब व्हाइट लाइट को एक प्रिज्म में से पास कराते हो तो वो 7 डिफरेंट कलर्स में क्या हो जाती है, स्प्लिट हो जाती है, डिस्पर्स हो जाती है। तो 7 कलर्स कहाँ से आए, क्योंकि ओरिजिनली ये जो व्हाइट लाइट थी दैट इज मेड अप ऑफ 7 कलर्स, बट जब आप उसको किसी मीडियम में से पास करवाते हो, ग्लास प्रिज्म में पास करवा रहे हो, तभी वो जो एक लाइट थी जिसमें 7 कलर थे, वो सातों के सातों कलर हमें अलग से नजर आएंगे। तो व्हाइट लाइट इज एन एग्जाम्पल ऑफ पॉलीक्रोमेटिक लाइट, दैट मीन्स व्हाइट लाइट के अंदर 7 कलर्स होते हैं। सो एग्जाम्पल ऑफ पॉलीक्रोमेटिक लाइट इज व्हाइट लाइट। तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड द कंसेप्ट ऑफ मोनोक्रोमेटिक लाइट एंड पॉलीक्रोमेटिक लाइट। नेक्स्ट टॉपिक इज रिकॉम्बिनेशन ऑफ dispersed light, recombination of dispersed light। क्या मतलब है रिकॉम्बिनेशन, मतलब फिर से कंबाइन करना, किसको, डिस्पर्स लाइट को, मतलब जो लाइट व्हाइट लाइट 7 कलर्स में डिवाइड हो गई थी उसको वापस से उन 7 कलर्स को कंबाइन करना, कंबाइन करके वापस से किसमें चेंज करना, व्हाइट लाइट में चेंज करना, दैट इज नोन एज रिकॉम्बिनेशन ऑफ डिस्पर्स लाइट। देखो कैसे, यहाँ पे हमने आपको पता है डिस्पर्शन ऑफ व्हाइट लाइट में हमने एक प्रिज्म लिया था, इस प्रिज्म में, प्रिज्म पे जब आपने एक व्हाइट या रे को या व्हाइट लाइट को क्या कराया था, फोल्ड कराया था, यहाँ पे व्हाइट लाइट को आपने फोल्ड कराया था, और आपको याद होगा दिस व्हाइट लाइट हैज बीन डिवाइडेड इनटू 7 कलर्स, 3, 4, 5, 6 and 7। This white light has been divided into 7 colors, has been splitted into 7 colors, and this phenomena was known as dispersion of white light। और इसको हमने बोला था spectrum of white light। जब हमने यहाँ पे एक स्क्रीन लगाया था उस स्क्रीन पे ये सातों कलर हमें अलग अलग से दिखाई दे रहे थे, जो कि पहले आपने यहाँ पे फोल कौन सी लाइट कराई थी, व्हाइट लाइट फोल कराई थी। जब इस व्हाइट लाइट को एक प्रिज्म मान लेते हैं, ये प्रिज्म है P1 से जब पास कराया तो दिस व्हाइट लाइट हैज बीन डिवाइडेड इनटू स्प्लिटेड इनटू 7 कलर्स एंड दिस फिनोमेना वाज नोन एज डिस्पर्शन ऑफ व्हाइट लाइट। अब हमें क्या करना है, जो ये लाइट व्हाइट लाइट है जो 7 कलर्स में डिवाइड हो गई है उसको वापस से क्या करना है, रिकम्बाइन करके क्या बनाना है, वापस से व्हाइट लाइट बनाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसी प्रोसेस को क्या बोला गया, रिकॉम्बिनेशन ऑफ व्हाइट लाइट। दैट मीन्स जो व्हाइट लाइट है 7 कलर्स में डिवाइड हो चुकी है उसको वापस से हमें क्या करना है, रिकम्बाइन करके व्हाइट लाइट बनाना है। सो इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया, वो एक्सपेरिमेंट क्या था, हमने एक प्रिज्म रखा P1 प्रिज्म पे व्हाइट लाइट फोल्ड कराई। जैसे ही व्हाइट लाइट फोल्ड होगी आपको पता है दिस व्हाइट लाइट इज गोइंग फ्रॉम रेयर मीडियम टू द डेंसर मीडियम, क्योंकि प्रिज्म क्या है, आपके पास प्रिज्म एक मटेरियल का बना हुआ है, मीडियम का है अदर देन एयर, तो ये डेंसर मीडियम बिहेव करेगा। सो लाइट इज ट्रेवलिंग फ्रॉम रेयर मीडियम टू द डेंसर मीडियम, इट विल बेंड्स टूवर्ड्स द नॉर्मल। सो अब जब ये लाइट रेज इस ग्लास प्रिज्म से बाहर निकलेंगी, अगेन यहाँ पे रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्रैक्शन वुड बी एट दिस सरफेस ओनली, दिस सरफेस ऑल्सो, बिकॉज नाउ दीज
seven colors are traveling from denser medium to the rarer medium. Now these light rays bends away from the normal. So इस तरीके से seven colors में divide हो गई. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे एक दूसरा prism लगाएंगे. कौन से, यहाँ पे आपने इस direction में prism को लगाया है. Second prism जो हम लगाएंगे वो inverted लगाएंगे, opposite लगाएंगे. कैसे, ऐसे देखो. में एक प्रिज्म को लगाया है एंड देन दीज लाइट रेज या दीज कलर्स फॉल्स ऑन दिस प्रिज्म, ये वापस से इनको क्या कर देगा, रिकम्बाइन कर देगा. और ये कुछ जब यहां से बाहर जाएगी ये, तो हमें वापस से क्या मिल जाएगी, व्हाइट लाइट हमें मिल जाएगी. दिस इज प्रिज्म टू. यहाँ पे सारी, ये सबसे नीचे वाला कलर कौन सा होता था, वी. सबसे ऊपर वाला कौन सा होता था, रेड कलर. दिस इज वायलेट कलर. इन बिटवीन द रेड ये इंडिगो है, ये आपका ब्लू है, ये ग्रीन है, ये ऑरेंज है. वी आई बी जी वाई ओ आर, ये सेवन कलर्स है आपके. अगेन यहाँ पे ये वायलेट है और ये आपका रेड है. और ये वापस से इनको, ये प्रिज्म इनको क्या कर देगा, रिकम्बाइन कर देगा. सो यहाँ पे जो फर्स्ट प्रिज्म है इसका वर्क क्या है, दिस इज परफॉर्मिंग द फिनोमेना ऑफ डिस्पर्शन ऑफ वाइट लाइट. और ये वाला जो प्रिज्म है आपका पी टू, ये क्या करेगा, रिकॉम्बिनेशन ऑफ डिस्पर्स लाइट. सो इट विल डू द जॉब ऑफ recombining the dispersed light, that means recombination of dispersed light. So I hope you have understood the concept of recombination of dispersed light. हमने क्या किया, जो white light seven colors में divide हो गई थी उसको हम वापस से क्या करना चाहते हैं, वापस से recombine करके सातों color को white light बनाना चाहते हैं. तो उसके लिए हमने क्या किया, दो prisms को रखा. फर्स्ट प्रिज्म को इस पोजीशन में रखा, सेकंड प्रिज्म को ऑपोजिट डायरेक्शन में रखा. दैट मींस जो एंगल ऑफ प्रिज्म था ए, उसको हमने डाउनवर्ड डायरेक्शन में रख दिया. तो ये सेकंड प्रिज्म क्या करेगा, फर्स्ट प्रिज्म ने कौन सा फिनोमिना किया, डिस्पर्शन ऑफ व्हाइट लाइट. दैट मींस व्हाइट लाइट को सेवन कलर्स में ब्रेक किया. सेकंड प्रिज्म ने क्या किया, उसी उन्हीं सेवन कलर्स को वापस से क्या कर दिया, व्हाइट लाइट में रिकम्बाइन कर दिया. एंड दिस फिनोमिना इज नोन एज रिकॉम्बिनेशन ऑफ डिस्पर्स लाइट. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल लर्न अबाउट द रेनबो. एज द वीडियो इज गेटिंग लॉन्गर, सो इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल कवर द टॉपिक रेनबो. थैंक यू.